तो दोस्तों आज करते हैं एक ऑडियो स्पीकर टेस्ट लेटेस्ट फ़ोन्स का 25 अल्ट्रा, 26 अल्ट्रा, आईफोन 17 प्रो मैक्स, फोल्ड 7 और वीवो X300 प्रो का। ये पांचों लेटेस्ट गैजेट्स हैं इस साल के और देखते हैं कि किसके स्पीकर में कितना दम है और क्या इंप्रूवमेंट है लास्ट ईयर से। तो चलिए चेक करते हैं एक एक करके स्पीकर टेस्ट। ये है 26 अल्ट्रा और इसके साथ में मैं एक माइक रख रहा हूँ ताकि आपको हेडफोन लगाने पे बेटर क्वालिटी समझ में आए। और ये है इसका डीबी टेस्ट के लिए मैंने दूसरा फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ और हर फ़ोन को मैं इसके पैरेलल में रखूँगा ताकि सबके साथ जो इसका जो आवाज़ है वो एग्जैक्ट निकल के आए और सबको सामने क्लियर दिख पाए। और ये है सैमसंग का S25 अल्ट्रा और इसका मैं करता हूँ ऑडियो टेस्ट। ये है वीवो का X300 प्रो और इसका आप साउंड चेक कीजिए। और ये मैं करने जा रहा हूँ अब सैमसंग के फोल्ड 7 का साउंड टेस्ट। और ये है एप्पल का आईफोन 17 प्रो मैक्स और अब इसका करता हूँ मैं ऑडियो टेस्ट। तो दोस्तों ये था स्पीकर टेस्ट। जितने भी फ्लैगशिप डिवाइस अभी मार्केट में अवेलेबल है उनका, और आप कमेंट में बताइए कि किसका साउंड आपको ज़्यादा बेटर लगा। मैंने हर फ़ोन के बगल में एक दूसरा फ़ोन डीबी ऐप के थ्रू रखा हुआ था ताकि उसमें कितना उसका साउंड आउटपुट है वो चेक कर पाऊँ, और एक सेकेंड माइक मैंने प्लेस कर रखा था उसके स्पीकर के पास ताकि आपको हेडफोन में ज़्यादा क्लैरिटी में समझ में आए कि किसका साउंड आउटपुट कैसा है। तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें और शेयर करें इस वीडियो को, और सब्सक्राइब करें ऐसे ही कंटेंट देखने के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।